नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल युवा किसान नई सोच में। किसान भाइयों, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि कितना भारी नुकसान हो गया। हमारे यहाँ बारिश के साथ तूफान आया और गन्ने की फसल धराशायी कर दी, चाहे वो हल्की हो या ठाड़ी हो। किसान भाइयों, जब बारिश को होना चाहिए था उस वक्त बारिश नहीं हुई। लोगों का समय खर्च करवाया, पैसा खर्च करवाया और मेहनत करवाई। लोगों ने ट्यूबवेल चलाई, नहर के पानी पर रात दिन खड़े रहे। और किसान भाइयों, मैं आशा करता हूं कि आपके यहाँ ऐसा नुकसान नहीं हुआ होगा। धन्यवाद।